लोग अक्सर पेन किलर्स और बाम पर हजारों रुपए बर्बाद करते हैं, लेकिन यह जादुई तेल आपके घर की किचन में ही छिपा है। एक लोहे की कढ़ाई लें, उसमें 100 ग्राम सरसों का तेल और 25 ग्राम अजवाइन डालें। इसे धीमी आंच पर तब तक स्लो कुक करें जब तक अजवाइन पूरी तरह काली न पड़ जाए। ठंडा होने पर इसे छानकर एक कांच की बोतल में स्टोर कर लें। पहला, अगर आपको अक्सर क्रोनिक ब्लोटिंग या गैस की समस्या रहती है तो इसे नाभि पर दिन में 2 बार लगाएं। यह आपके डाइजेशन को तुरंत रिलैक्स करेगा। दूसरा, सर्दियों में बच्चों की छाती की जकड़न के लिए इसे हल्का गुनगुना करके मालिश करें। ये जमे हुए बलगम को बाहर निकालकर फेफड़ों को मजबूत बनाता है। और तीसरा, साइटिका, सर्वाइकल या घुटनों के दर्द के लिए दर्द वाली जगह पर इसकी मालिश करें, जो इंस्टेंट रिलीफ देता है। तो ऐसी ही लाइफ चेंजिंग टिप्स के लिए हेल्थ मित्र को अभी सब्सक्राइब करें।